नमस्कार दोस्तों। तो आज बात करेंगे पीएच मान क्या होता है, फुल फॉर्म क्या होता है, किस पदार्थ का कितना पीएच मान होता है और गवर्नमेंट एग्जाम से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में चर्चा करेंगे। तो इसलिए इस वीडियो को आप पूरा जरूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। स्टडी गुरुजी के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स में जानकारी को शेयर करें। कोई भी क्वेरी या प्रॉब्लम या सुझाव देना हो तो आप कमेंट के माध्यम से भी दे सकते हो। नए मेहमानों से विनती है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन जरूर दबाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पीएच का मतलब होता है दोस्तों हाइड्रोजन का जो विभव होता है उसको पीएच भी कह सकते हैं, तथा बहुत से वैज्ञानिकों ने दोस्तों पी का अलग अलग मान बताया है तथा एच का मान तो हाइड्रोजन होता ही है। तथा पीएच पैमाना होता है, उसका पता किसने लगाया? सोरेनसन जी ने लगाया था और इन्होंने ही पीएच का फुल फॉर्म यानी पीएच का मान क्या बताया? पावर ऑफ हाइड्रोजन बताया। अब दोस्तों बात करते हैं कि जो पीएच का मान होता है वो विलयन की अम्लता या क्षारकता का एक माप होता है। तो अम्लता में दोस्तों बात कर लेंगे कैसे पता लगाएं कि अम्ल है या ये क्षार है। तो अम्ल वे पदार्थ होते हैं जो पानी में घुलने पर खट्टा स्वाद देते हैं, तथा जो अम्ल का जो जलीय विलयन होता है वो नीले लिटमस पेपर को कैसा कर देता है? लाल कर देता है। और इसी के साथ साथ दोस्तों अम्ल एक रासायनिक यौगिक होता है जो जल में घुलकर कैसा? हाइड्रोजन आयन देते हैं। और ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आप ये भी दोस्तों याद रखिए, जो मानव आंत्र में हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अधिकता से जो होने वाली बीमारी है उसे अम्लता कह देते हैं, या नॉर्मल लैंग्वेज में क्या कह देते हैं? एसिडिटी कहलाती है। अब दोस्तों बात करते हैं क्षार में। अब देखिए क्षार का पता कैसे लगाएंगे? ब्रंस्टेड तथा लोरी के अनुसार क्षार एक ऐसा पदार्थ है जो अम्लीय पदार्थों को OH- आयन दान करते हैं, और क्षारक वास्तव में वे पदार्थ हैं जो अम्ल के साथ मिलकर लवण और जल बनाते हैं। और इसी के साथ साथ दोस्तों आप ये भी याद रखें, अमोनियम क्लोराइड जलीय विलयन होता है वो कैसा होता है? क्षारीय होता है। तथा रिपोर्ट्स के मुताबिक मानव शरीर का पीएच स्तर 7.4 होता है, जो इसे थोड़ा कैसा बनाता है? क्षारीय बनाता है। ये इंपॉर्टेंट लाइन दोस्तों याद रखना, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और जो क्षार का जलीय विलयन होता है वो लाल लिटमस पेपर को कैसा कर देता है? नीला कर देता है। अब दोस्तों आगे देखिए, पीएच को 0 से 14 तक के पैमाने पर मापा जाता है, यानी जो पीएच मीटर होता है उसको 0 से 14 तक के पैमाने पर मापा जा सकता है, जिसमें 7 की क्या होता है? यानी 7 क्या होता है? न्यूट्रल होता है। और शुद्ध जल को क्या माना जाता है? न्यूट्रल माना जाता है। अब दोस्तों देखिए न्यूट्रल मान लिया तो इसका पीएच मान कितना हो जाएगा? 7 हो जाएगा। तथा जब एक अम्ल के विलयन को, यानी जो अम्ल का कोई विलयन है उसको जल में मिलाएं तो पीएच मान यदि 7 से कम आता है, और तथा क्षारीय विलयन को जल में मिलाएं तो पीएच मान क्या आ जाएगा? 7 से अधिक आता है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ पदार्थ और जिनके पीएच मान। अब देखते पहले दोस्तों नींबू का रस, यानी नींबू के रस का पीएच मान कितना होता है? 2.4 होता है। इसके बाद दोस्तों देखिए शराब का पीएच मान कितना होता है? 2.8। 8 का दोस्तों अपन पढ़ सकते हैं 8 के ठाट, यानी दो व्यक्ति बैठे थे आराम से शराब के पैक लगा रहे थे और उनके ठाट बन गए थे। तो इससे भी आप बहुत सी लाइनों के माध्यम से भी आराम से याद कर सकते हैं दोस्तों। इसके बाद सिरके का पीएच मान कितना हो जाएगा? 3 हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों मानव मूत्र का पीएच मान कितना हो जाएगा? 4.8 से 8.4 हो जाएगा, या आपको दोस्तों ऑप्शन में 6 आए तो आप 6 भी लगाइए। नेक्स्ट दोस्तों दूध का पीएच मान कितना होता है? 6.4 होता है। नेक्स्ट दोस्तों मानव लार का पीएच मान कितना होता है? 6.5 से 7.5 के बीच होता है। नेक्स्ट दोस्तों नमक का पीएच मान कितना होता है? 7 होता है, यानी नमक का पीएच मान क्या होता है? न्यूट्रल होता है। नेक्स्ट दोस्तों आंसू और रक्त आप जानते हैं दोनों बहते हैं तो दोनों का भी बराबर है, यानी 7.4 हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों समुद्री जल का पीएच मान कितना होता है? 8.5 होता है। अब दोस्तों कुछ फैक्ट्स के बारे में बात कर लें। कुछ फैक्ट्स में देखिए, किसी व्यक्ति के रक्त के पीएच मान में यदि 0.2 का परिवर्तन हो जाए ना तो उस व्यक्ति की क्या हो जाएगी? मृत्यु हो जाएगी। ये भी इंपॉर्टेंट लाइन है। इसी के साथ साथ दोस्तों जब बारिश के जल का पीएच मान 5.6 से कम हो जाता है तो वह क्या कहलाती है? अम्लीय वर्षा कहलाती है। तो दोस्तों मैंने ये पीएच मान से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है आपके सामने रखे हैं। आपको वीडियो कैसा लगा जल्दी से लाइक कर दीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स में शेयर करें। कोई भी क्वेरी या प्रॉब्लम सुझाव देना तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। नए मेहमानों से विनती है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके आप बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक मैं ला सकूं। तो आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।